इस जीप को स्टार्ट करने के लिए हैंडल को घुमाना पड़ता था। वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान बनाई गई विलीज जीप को विमान से एयर ड्रॉप किया जाता था। पैराशूट के जरिए नीचे आने के बाद क्रेट में मौजूद यह जीप कुछ इस तरह दिखती थी। पूरी जीप को क्रेट से असेंबल करने में केवल 4 मिनट का समय लगता था। छिपकर चलने के लिए इसकी लाइट को इस तरह से डिजाइन किया गया था कि वह बाहर से बिल्कुल नजर न आए। बेहतरीन ऑफ रोडिंग क्षमता के साथ इस गाड़ी में